So this decoction drink was giving me immense relief from cough and cold from past few days. So इसे बनाने के लिए बहुत easy ingredients है जो घर में आसानी से मिल जाएंगे. लौंग, अदरक, काली मिर्च, थोड़ी सी हल्दी, फ्रेश मिंट लीव्स, अजवाइन, मेथी डाल के 1 गिलास पानी को आपको रिड्यूस करना है 1 कप में. आफ्टर दैट उसमें आपको डालना है थोड़ा सा गुड़, फिर और पानी को रिड्यूस करके एक शॉट की तरफ